Hello everyone, welcome to Tamuz IQ. Today I am here for covering the June 2024 current affairs. So June 2024 में जितने भी important current affairs था वो important current affairs यहाँ पर cover किया जाएगा, ठीक है. And these current affairs are going to be very in-depth, ठीक है. All the important related topics, static GK facts will be discussed here. So for this reason, this topic is going to be important. This video is going to be quite important for all of you. ठीक है. सो हैविंग सेड दैट, लेट अस बिगिन विद द वीडियो. सो आई हैव डिवाइडेड द वीडियो इन द डिफरेंट पार्ट्स. फर्स्टली आई विल बी कवरिंग द नेशनल न्यूज. सो इन द नेशनल न्यूज, द फर्स्ट न्यूज इज द इंटरनेशनल सोलर अलायंस रिलेटेड न्यूज. सो इंटरनेशनल सोलर अलायंस वॉज रिसेंटली न्यूज बिकॉज रिसेंटली पैराग्वे हैज बिकम द 100th member of the International Solar Alliance. So for this reason, this topic is very important. And recently, SSC, it was asked that which is the 97th member of the International Solar Alliance. Okay, and you have to know that Panama. Okay, Panama is the 97th member of the International Solar Alliance. And comment in the comment section which are the 98th and 99th member of the International Solar Alliance. Okay, and talking about the International Solar Alliance, it was launched by India and France. Okay, ये launch किसने किया था? India and France ने launch किया था. कब लॉन्च किया था? व्हेन इट वाज लॉन्च्ड इन 2015. एंड इट्स हेडक्वार्टर इज लोकेटेड वेयर? इट इज लोकेटेड इन गुरुग्राम. ठीक है. सो गुरुग्राम विच इज इन हरियाणा इज द हेडक्वार्टर ऑफ ISA. ठीक है. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट. एंड द मेन फिलॉसफी और द मेन थीम ऑफ द इंटरनेशनल सोलर अलायंस इज वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड. दैट इज टू कनेक्ट द एंटायर वर्ल्ड विद द एनर्जी ऑफ द सन. ठीक है. सो दिस इज द थीम ऑफ दिस इंटरनेशनल सोलर अलायंस. ठीक है. एंड टॉकिंग अबाउट द पैराग्वे, सो पैराग्वे का आपको कैपिटल याद रखना पड़ेगा, विच इज लोकेटेड इन एसेंशियन. ठीक है. एसेंशियन इज द कैपिटल ऑफ पैराग्वे. एंड पैराग्वे इज अ लैंड लॉक्ड कंट्री इन साउथ अमेरिका. ठीक है. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट. नेक्स्ट टॉपिक इज द एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स. ठीक है. एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स वॉज रिसेंटली लॉन्च्ड बाय द येल सेंटर फॉर एनवायरमेंटल लॉ एंड द Center for International Earth Sciences Information Network, which is the Columbia University. Just remember the Columbia University and Yale University. Okay, Yale and Columbia establishes or publishes this report, Environmental Performance Index. And India's rank has improved by 4 points this year. Okay, in 2022, the rank of India was 180. Okay, out of 180. So this is a very distressing, very poor rank of India so far as the environmental performance index is concerned. And in 2024 the rank of India is 176. Okay, so rank directly pucha jayega aapko. Okay, and this report is launched biannually. Okay, so this report is launched biannually. That means launched once in 2 years. Okay, and there is difference between biannual and biannual. Okay, so biannual means launched every twice in 1 year. Okay, twice in 1 year. Okay, you have to remember this difference. Okay, so these are the data that you can see, the ranks of India. So rank of India is 176. Next important topic is India's first coal gasification pilot project. This has been launched by the Eastern Coalfields Limited. And where it is launched? It is launched in Jharkhand's Kasta coal block. Okay, so this is important. ठीक है. इंडिया का फर्स्ट है. फर्स्ट आर ऑलवेज इम्पॉर्टेंट. एंड द कोल गैसिफिकेशन इज बेसिकली प्रोसेस बाय विच द कोल इज ब्रोकन डाउन इनटू फंडामेंटल केमिकल्स. सो फंडामेंटल केमिकल्स इज बेसिकली द केमिकल्स विच आर द कार्बन मोनोऑक्साइड एंड हाइड्रोजन. ठीक है. सो कोल गैसिफिकेशन बेसिकली वॉट इज प्रोड्यूस्ड इन द कोल गैसिफिकेशन विच इज सिन गैस. ठीक है. सिन गैस इज कॉन्स्टिट्यूटेड ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड एंड हाइड्रोजन. ठीक है. सो SSC में साइंस में बेसिकली इन SSC एज वेल एज इन द WBCS इट इज आज दैट विच आर द फॉलोइंग आर द कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ द सिन गैस. ठीक है. सिन गैस का कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या क्या है? हाइड्रोजन एंड कार्बन मोनोऑक्साइड. ठीक है. एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज हेमिस फेस्टिवल. सो हेमिस फेस्टिवल इज इंपॉर्टेंट फेस्टिवल इन लद्दाख. ठीक है. लद्दाख इज अ यूनियन टेरिटरी नाउ. ठीक है. एंड हेमिस फेस्टिवल इज बेसिकली सेलिब्रेटेड बाय द बुद्धिस्ट पीपल ऑफ लद्दाख टू commemorate the birth anniversary of Guru Padmasambhava. ठीक है. सो गुरु पद्मसंभव इज वेरी इंपॉर्टेंट डीटी इन द बुद्धिज्म. ठीक है. टू सेलिब्रेट हिज बर्थ एनिवर्सरी हेमिस फेस्टिवल इज सेलिब्रेटेड एंड इट इज अ 2 डे सेलिब्रेशन. ठीक है. की फीचर्स इंक्लूड छाम डांस. सो छाम डांस इज ऑल्सो शोकेस्ड हियर एंड छाम डांस इज ऑल्सो परफॉर्म बाय द पीपल इन द सिक्किम
and there is also the showcase of Buddhist painting. So Buddhist painting, the name of the Buddhist painting is Thangta. ठीक है, सो थांगटा का बारे में बहुत सारा क्वेश्चंस प्रीवियसली पूछा गया है. ठीक है, सो थांगटा इज रिलेटेड टू द बुद्धिस्ट. ठीक है, इट इज अ थांगटा इज अ बुद्धिस्ट पेंटिंग. ठीक है, सो यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट. एंड देर इज संज्ञान ऐप. ठीक है, संज्ञान ऐप इज द ऐप विच इज लॉन्च्ड बाय द रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स रिसेंटली. एज वी ऑल नो दैट द न्यू क्रिमिनल लॉज, ठीक है, न्यू क्रिमिनल लॉज आर बींग इम्प्लीमेंटेड इन इंडिया. सो फ्रॉम 1st July 2024 न्यू क्रिमिनल लॉज हैव बीन इम्प्लीमेंटेड. सो अर्लियर देर वर 3 क्रिमिनल लॉज, ठीक है, विच आर इंडियन पीनल कोड, सेकेंड वन इज CRPC, ठीक है, थर्ड वन इज इंडियन एविडेंस एक्ट. सो दीज 3 एक्ट्स आर नाउ बींग रिप्लेस्ड बाई 3 अदर एक्ट्स विच आर कॉल्ड भारतीय न्याय संहिता BNS 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता BNS S 2023, एंड भारतीय साक्ष्य अधिनियम which is 2023. So these three have now replaced these 3 laws and this is being implemented from 1st July 2024. ठीक है, सो ये आपको याद रखना है. And Director General of Railway Protection Force is Manoj Yadav. ठीक है, सो दिस इज अनदर important पॉइंट. ठीक है, आपको ये याद रखना है कि what is the purpose of संज्ञान ऐप. ठीक है, purpose and who launched it, which organization launched it. And you also need to know the date from which the new criminal laws in India came into force. ठीक है, and the Uttar Pradesh is the largest spinach producing state in India. ठीक है, so spinach is largely produced in the Uttar Pradesh. ठीक है, so ये direct question पूछा जाएगा आपको. And spinach contains the vitamins which are A, C, E, K. ठीक है, A, C, E. E is also found here. And iron, calcium and antioxidants. So these are the vitamins which are found in spinach. ठीक है, and Chadwick House Navigating Audit Heritage. So Chadwick House was also recently inaugurated by the Comptroller and Auditor General of India. Who is Comptroller and Auditor General of India? Comment. Who is the comment? Current Comptroller and Auditor General of India. ठीक है, so Comptroller and Auditor General of India inaugurated the Chadwick House where? Simla. ठीक है, शिमला में इनाग्रेट किया गया है. ठीक है, एंड चैडविक हाउस इज लोकेटेड इन शिमला, होल्ड्स अ ग्रेट हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस बिकॉज महात्मा गांधी स्टेड देयर. ठीक है, ड्यूरिंग हिज विजिट टू शिमला इन 1946. ठीक है, एंड दिस इज द करेंट ट्रेनिंग स्कूल फॉर द इंडियन ऑडिट एंड अकाउंट सर्विस. सो दिस इज ऑल्सो एन ऑल इंडिया सर्विस. ठीक है, सो इंडियन ऑडिट एंड अकाउंट सर्विस पर्सनल्स आर ऑल्सो सिलेक्टेड फ्रॉम द UPSC सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन. And they are trained here in Indian Audit and Account Service House, which is the Chadwick House in Simla. ठीक है, and CAG is governed by the Article 148 of the Constitution of India. ठीक है, Article 148 creates the Office of the Comptroller and Auditor General of India. ठीक है, so this is the point that you need to remember. Next point is the Mission Nishchay. So Mission Nishchay was recently launched by the Punjab Police, Border Security Force BSF and Village Defense Communities in Punjab. ठीक है, so कौन कौन ऑर्गेनाइजेशन मिलकर ये लॉन्च कर रहा है, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट दैट यू नीड टू नो. एंड दिस वन डे ड्राइव, दिस इज अ वन डे ड्राइव, इज अ ड्राइव अगेंस्ट द ड्रग. ठीक है, सो पंजाब एज वी ऑल नो इज अ ड्रग सेंटर. सो लार्ज नंबर ऑफ पीपल आर देयर हु आर पार्टिसिपेटिंग इन द ड्रग कैंपेन. सो दे आर बेसिकली taking drugs. ठीक है, if you haven't watched the movie called the Udta Punjab. ठीक है, Udta Punjab shows the reality of the Punjab, the youths of Punjab who are consuming drugs there. ठीक है, so Punjab as we all know is in the border of Pakistan, so for this reason the drug trade happens there cross border from the Pakistan. ठीक है, so for this reason this topic is important. And the initiative aims to instill the community participation in the border villages to curb the drug menace. ठीक है, so focus is youth and women. Next important topic is the union minister lauded the National Institute of Ocean Technology's efforts to development of Matsyayaan 6000 which could go 6000 meter deep into ocean. ठीक है, so ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है. Matsyayaan मिशन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज दिस मिशन एम्स टू गो 6000 मीटर डीप इन टू द ओशन. ठीक है, सो दिस इज अ डीप सी ओशन मिशन. एज वी ऑल नो देर इज गंगायान मिशन,
गंगायन मिशन एम्स टू सेंड द पीपल ऑफ इंडिया एस्ट्रोनॉट्स टू इंडिया इन स्पेस, ठीक है. एंड दिस इज दिस मत्स्यायन विच इज़ ऑल्सो कॉल्ड द समुद्रयान मिशन. समुद्रयान मिशन इज जस्ट द अपोजिट ऑफ गंगायन मिशन, ठीक है. एंड समुद्रयान मिशन इज बींग लॉन्च्ड बाई द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशन टेक्नोलॉजी, ठीक है. सो NIOT is spearheading the Samudrayaan mission, ठीक है. So it is part of Ministry of Earth Sciences. NIOT is under the Ministry of Earth Sciences, ठीक है. So Ministry of Earth Sciences is launching the Samudrayaan mission, ठीक है. So you have to remember this point. And carbon tax on gassy cattle. So gassy cattle are the cattle such as the cow, ठीक है, oxen, goat, all these are gassy cattle. So recently Denmark has become the first country to implement the carbon tax on the livestock farmers. These cow, oxen, etc. releases methane. ठीक है, methane is a greenhouse gas, ठीक है, as we all know. So this greenhouse gas is very detrimental for the environment because the greenhouse gas as it is released increases the temperature. ठीक है, temperature increase होगा because of global warming. ठीक है, सो फॉर दिस रीजन दिस कार्बन टैक्स इज बीइंग इम्पोज ऑन दी गैसी कैटल, ठीक है. सो डेनमार्क कंट्री याद रखना पड़ेगा आपको. एंड डेनमार्क का कैपिटल है कोपेनहेगन, ठीक है. सो दिस इज़ द डेनमार्क एज यू ऑल नो, ठीक है. देर इज नॉर्वे हियर, स्वीडन हियर, नेदरलैंड हियर, ठीक है. दे आर नेबरिंग कंट्रीज. एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज यूक्रेन डिक्लेरेशन, ठीक है. यूक्रेन डिक्लेरेशन वॉज रिसेंटली इन न्यूज़ बिकॉज इंडिया रिफ्यूज टू साइन द यूक्रेन डिक्लेरेशन, ठीक है. इंडिया चूज नॉट टू साइन द फाइनल ड्राफ्ट, ठीक है. एंड द यूक्रेन डिक्लेरेशन इज बेसिकली द डिक्लेरेशन विच वॉज होस्टेड बाई स्विट्जरलैंड, ठीक है. स्विट्जरलैंड होस्ट किया था इसको, ठीक है. एंड दिस यूक्रेन डिक्लेरेशन एम्स टू स्टॉल द वॉर विच इज़ गोइंग ऑन इन द यूक्रेन, ठीक है. यूक्रेन रशिया यूक्रेन वॉर एज वी ऑल नो इज गोइंग ऑन फॉर मेनी ईयर्स, ठीक है. मेनी मंथ्स लास्ट सिंस 2022-23. सो फॉर दिस रीजन Ukraine declaration was aimed at forestalling the Ukraine-Russia war, but India did not support it. ठीक है, so this is an important point. Just remember that Ukraine declaration. ठीक है. Biopharmaceutical alliance. So biopharmaceutical alliance was recently in news. India, US, South Korea, Japan, and European Union. ठीक है, they came together to form the biopharmaceutical alliance. कंट्रीज़ का नाम याद रखना है आपको, विच कंट्रीज़ आर द पार्ट ऑफ द बायो फार्मास्यूटिकल अलायंस, ठीक है. एंड दे आर फॉर्म्ड टू एड्रेस द ग्लोबल ड्रग सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शंस. ग्लोबली क्या हो रहा है कि देर इज़ डिस्ट्रप्शंस इन द ट्रेड, ठीक है, बिकॉज ऑफ वॉर्स सच एज द रशिया यूक्रेन वॉर, वॉर्स इन द मिडल ईस्ट एट्सेट्रा. सो फॉर दिस रीजन दिस टू एड्रेस द challenge of the global supply chain and the disruptions in the global supply chain, this biopharmaceutical alliance is being launched by these four countries. ठीक है, country का नाम याद रखना है आपको, ठीक है. And alliance was launched during the Bio International Convention 2024 in San Diego, in which is in Australia, ठीक है. So Australia में San Diego है, it is being launched there. So country भी याद रखना है आपको, कहाँ पर ये launch हुआ था, ठीक है. So biopharmaceutical क्या है, medical drugs that are proposed prepared using the living organisms or genetically modified cells, ठीक है. So living organism से ये produce किया जाता है. So this is all important point that you need to know. Next important topic is G7 summit. So G7, as we all know, are the countries which are highly developed. They are highly developed countries, ठीक है. They are highly developed countries. And Italy as host country invited African leaders to discuss the development and migration in Africa, ठीक है. So यहाँ पर एक point याद रखना है कि कौन सी country host कर रहा है, Italy. Italy is currently hosting the G7 summit, ठीक है. And the theme क्या है इस साल का G7 summit का, theme है rules based international system. So rules based international system is the theme. G7 summit is an annual forum of leaders, ये annually किया जाता है, ठीक है. एंड G7 कंट्रीज़ में कौन कौन सी कंट्री है, फ्रांस है, यूनाइटेड स्टेट्स है, यूनाइटेड किंगडम है, जर्मनी है, जापान है, इटली है, कनाडा है, ठीक है. सो जापान इज़ दी ओनली एशियन कंट्री विच इज़ देयर इन द G7, ठीक है. एंड यू ऑल्सो नीड टू नो दैट रशिया वॉज ऑल्सो पार्ट ऑफ G7, ठीक है. बिफोर G7 इट वॉज कॉल्ड G8, बट रशिया वॉज टेकन आउट ऑफ दिस G7
after it annexed the Crimea. ठीक है, सो क्रीमिया क्रीमियन पेनिनसुला इज लोकेटेड इन रशिया. ठीक है, इन द यूक्रेन, बट द टेरिटरी ऑफ यूक्रेन वॉज एनेक्स्ड बाई रशिया. फॉर दिस रीजन दिस रशिया वॉज टेकन आउट ऑफ G7. ठीक है, सो G7 समिट इज इंटरनेशनल फॉरम वर लीडर्स ऑफ G7 एक्सचेंज देयर व्यूज ऑन ग्लोबल इशूज. ठीक है, सो दिस इज एन इंपॉर्टेंट पॉइंट. एंड RBI मॉनिटरी पॉलिसीज. ठीक है, सो RBI मॉनिटरी पॉलिसीज से यूजली क्वेश्चन पूछा जाता है एवरी ईयर. ठीक है, एंड RBI मॉनिटरी पॉलिसी वॉज रिसेंटली अनाउंस्ड बाय RBI गवर्नर शक्तिकांत दास. सो शक्तिकांत दास अनाउंस द मॉनिटरी पॉलिसी. द मॉनिटरी पॉलिसी इज लॉन्च एवरी 2 मंथ. ठीक है, एंड दिस RBI गवर्नर हैज केप्ट द रेपो रेट एट 6.5%. सो रेपो रेट इज द रेट एट विच द RBI लेंड्स टू द बैंक. ठीक है, सो RBI लेंड्स टू द बैंक्स at repo rate. ठीक है, and there are 6 members in the monetary policy. ठीक है, so RBI के जो monetary policy committee है इसमें कितने members है? 6 members है. ठीक है, out of 6 members 1 is RBI governor. ठीक है, 2 are deputy governors. ठीक है, 3 are external governors. ठीक है, so external members are appointed by the governor. ठीक है, सो एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हाउ मेनी मेंबर्स आर अपॉइंटेड बाय द गवर्नर इन द मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी. एंड समटाइम्स यू माइट बी आस्क दैट हाउ मेनी मेंबर्स आर देयर इन द मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी. ठीक है, सो यू हैव टू नो दिस पॉइंट. एंड स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रिमेन्स 6.25. ठीक है, SDF. सो आपको याद रखना है कि जो रेपो रेट है, रेपो रेट के जो माइनस 0.25 होते हैं SDF स्टैंडर्ड डिपॉजिट फैसिलिटी, एंड प्लस 2.5 होता है विच इज़ दी मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी. ठीक है, सो MSF इज 6.75, रेपो रेट इज 6.5. ठीक है, एंड SDF इज 6.25. सो इफ़ यू नो द रेपो रेट यू कैन ईजिली फाइंड द SDF एंड MSF. ठीक है, सो दिस इज इम्पॉर्टेंट पॉइंट. एंड रियल GDP ग्रोथ एज RBI हैज प्रोजेक्टेड फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2025 इज 7.2%. ठीक है, सो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक विच इज़ द इम्पॉर्टेंट डेज. ठीक है, इंपॉर्टेंट डेज में यही कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं विच वर देयर इन न्यूज़. ठीक है, अदर डेज आर नॉट क्वाइट इम्पॉर्टेंट. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डे इन जून इज नॉट मेंशन्ड हियर विच इज़ द 21st June. एज वी ऑल नो इज द योगा डे. ठीक है, इंटरनेशनल योगा डे. कॉमेंट द थीम ऑफ द योगा डे इन द कॉमेंट सेक्शन. एंड अनदर इम्पॉर्टेंट डे इज द 5th June. वॉट इज 5th June ये भी कॉमेंट कर दो कॉमेंट सेक्शन में. ठीक है, एंड 16th June इज़ द इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली रेमिटांसेस. ठीक है, सो इंडिया हैज़ बिकम द लार्जेस्ट रेमिटांस रिसीविंग कंट्री. सो इंडिया में जो रेमिटांस है, रेमिटांस मीन्स द मनी दैट इज सेंड बाई द नॉन रेसिडेंट इंडियंस. ठीक है, NRI विच सेंड्स मनी टू इंडिया आर द रेमिटांसेस. ठीक है, सो इंडिया के जो नॉन रेसिडेंट इंडियंस है वो बहुत ज़्यादा है. सो ह्यूज नंबर ऑफ इंडियंस आर स्टेइंग अब्रॉड, दे सेंड अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी टू इंडिया. ठीक है, सो फॉर दिस रीजन इंटरनेशनल रेमिटांस डे इज इम्पॉर्टेंट एंड दिस इज सेलिब्रेटेड ऑन 16th June. थीम क्या है? डिजिटल रेमिटांसेस टुवर्ड्स द फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड कॉस्ट रिडक्शन. थीम इंपॉर्टेंट है, डेट इंपॉर्टेंट है. 15th June वर्ल्ड एल्डर अब्यूज अवेयरनेस डे. थीम इज स्पॉटलाइट ऑन द ओल्डर पर्सन्स इन एमरजेंसीज. ठीक है, सो 15th June the day which is the World Elder Abuse Day. So elder abuse is again important because जो elderly population है इंडिया में grow कर रहा है. ठीक है, इंडिया इज़ अ यंग कंट्री, देर इज ह्यूज डेमोग्राफिक डिविडेंट इन इंडिया. ठीक है, बट द इंडियाज ओल्डर पॉपुलेशन इज ऑल्सो ग्रोइंग. ठीक है, सो फॉर दिस रीजन दिस डे इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. एंड 17th June इज वर्ल्ड डे टू कम्बैट डेजर्टिफिकेशन एंड ड्रॉट. ठीक है, थीम क्या है? यूनाइटेड फॉर लैंड और लेगेसी और फ्यूचर. 18th June सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे. ठीक है, 18th June अगेन इंटरनेशनल डे ऑफ काउंटरिंग हेट स्पीच. 19th June इंटरनेशनल डे फॉर एलिमिनेशन ऑफ सेक्सुअल वायलेंस इन कन्फ्लिक्ट. ठीक है, एंड 19th June अगेन वर्ल्ड सिकल सेल डे. ठीक है, थीम क्या है? होप थ्रू प्रोग्रेस एडवांसिंग सिकल सेल केयर थेरेपी. ठीक है, सो दीज आर ऑल इम्पॉर्टेंट डेज विच आर देयर इन जून. ठीक है, नाउ मूविंग ऑन टू वेस्ट बंगाल स्पेशल. Those who are preparing for WBCS and other state PCS, especially the exams in the West Bengal, ठीक है, जितने भी miscellaneous exams हैं
और PSC क्लरिकल एग्ज़ाम्स है, वो सभी के लिए ये स्पेशल एक टॉपिक डाला गया है। सो फॉर दिस रीज़न दिस टॉपिक इज़ इम्पॉर्टेंट, वेस्ट बंगाल स्पेशल। सो यहाँ पे वेस्ट बंगाल की इम्पॉर्टेंट न्यूज़ कवर किया जाएगा एंड दिस टॉपिक इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर द अदर स्टेट्स एज वेल। ठीक है, सो द प्लांट्स डिस्कवर्ड इन बंगाल, ठीक है, रिसेंटली द रिपोर्ट वॉज लॉन्च विच इज़ कॉल्ड द प्लांट डिस्कवरीज 2023 रिपोर्ट बाय द बोटैनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ठीक है, एज़ पर दिस रिपोर्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल हैज़ टॉप्ड इन द नंबर ऑफ द प्लांट्स विच वॉज डिस्कवर्ड। ठीक है, सो वेस्ट बंगाल में मैक्सिमम नंबर ऑफ प्लांट डिस्कवरी हुआ है। ठीक है, टॉप रीजन इन इंडिया फॉर डिस्कवरिंग न्यू प्लांट्स विच इज़ दी 52 न्यू डिस्कवरीज इन 2023। सो 52 न्यू डिस्कवरीज वर मेड इन वेस्ट बंगाल। ठीक है, सो वेस्ट बंगाल में अगर आप देखो तो एंजियोस्पर्म का जो पॉपुलेशन है विच इज़ हाइएस्ट। ठीक है, जिम्नोस्पर्म का पॉपुलेशन है विच इज़ 0.2 ओनली। सो एंजियोस्पर्म, ठीक है, सो एंजियोस्पर्म का जो पॉपुलेशन है विच इज़ हाइएस्ट। सो डिफरेंस बिटवीन एंजियोस्पर्म एंड जिम्नोस्पर्म भी जानना है आपको। ठीक है, ये दोनों का डिफरेंस क्या है। ठीक है, मेन डिफरेंस इज वन इज़ फ्लावरिंग, अनदर इज़ नॉन फ्लावरिंग। सो ठीक है, वन इज़ सीड बियरिंग, अनदर इज़ नॉट सीड बियरिंग। सो कॉमेंट करो कि विच वन इज़ सीड बियरिंग, विच वन इज फ्लावरिंग एंड विच वन इज़ नॉन फ्लावरिंग। ठीक है, यू हैव टू नो द डिफरेंस एज वेल, साइंस में इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, एंड सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन इन वेस्ट बंगाल इज़ फंगाई। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो बंगाल में पाया जाता है वो है एंजियोस्पर्म, सेकेंड लार्जेस्ट क्या है, फंगाई। ठीक है, सो फंगाई सेकेंड लार्जेस्ट जो प्लांट है विच इज़ फाउंड इन बंगाल। नियरली 90% ऑफ द स्पीसीज इन एल्गे आर डिस्कवर्ड इन बंगाल। ठीक है, सो दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट। ठीक है, इंडिया में जितने भी एल्गे का डिस्कवरी हुआ है 90% डिस्कवरी कहाँ से हुआ है, वेस्ट बंगाल से हुआ है। एंड फॉलोइंग बंगाल केरला केम सेकेंड एंड उत्तराखंड का जो पोजिशन है वो थर्ड है। ठीक है, फर्स्ट वेस्ट बंगाल है, सेकेंड केरला है, थर्ड है उत्तराखंड। ठीक है, सो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट पॉइंट। एंड बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ये भी इम्पॉर्टेंट है, ये 1890 में फाउंड हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, हावड़ा में है। ठीक है, विच इज़ इन वेस्ट बंगाल। ठीक है, सो इट इज़ एन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज। न्यू स्पीसीज डिस्कवरी अगेन वेस्ट बंगाल में, जितने भी जो स्पीसीज डिस्कवरी हुआ है उसमें वेस्ट बंगाल का पोजीशन क्या है, 49। ठीक है, सो 49 न्यू स्पीसीज वर डिस्कवर्ड इन 2023। ये रिपोर्ट किसने लॉन्च किया था, ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था। ठीक है, इनका जो मिनिस्टर है यूनियन मिनिस्टर भूपेंद्र यादव, भूपेंद्र यादव क्या है, यूनियन मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज। ठीक है, सो इंडिया में जो स्पीसीज डिस्कवरी हुआ उसमें जो सेकंड पोजीशन है उसका उसमें कौन सी स्टेट है, वेस्ट बंगाल। ठीक है, वेस्ट बंगाल हैज़ द सेकंड पोजीशन व्हेन इट कम्स टू न्यू डिस्कवरी ऑफ स्पीसीज। ठीक है, इसमें आपको कंफ्यूजन मत रखना। ठीक है, यू डोंट हैव टू गेट कंफ्यूज दैट वेस्ट बंगाल इज़ द स्टेट वेयर देर इज़ सेकेंड हाइएस्ट नंबर ऑफ स्पीसीज डिस्कवरी। ठीक है, स्पीसीज डिस्कवरी, बट वेस्ट बंगाल टॉप्स द पोजीशन, नंबर वन पोजीशन व्हेन इट कम्स टू डिस्कवरी ऑफ प्लांट स्पीसीज। ठीक है, सो ये डिफरेंस याद रखना है। ठीक है, एंड केरला टॉप्स व्हेन इट कम्स टू डिस्कवरी ऑफ स्पीसीज ओनली। ठीक है, सो केरला के बाद तमिलनाडु का है पोजीशन बंगाल के बाद। सो दिस इज एन इम्पॉर्टेंट पॉइंट। एंड सम ऑफ द न्यूली डिस्कवर्ड स्पीसीज वर नेम्ड आफ्टर धृति बैनर्जी, द फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर जनरल ऑफ the Geological Survey of India. So this is again important point. So जितने भी जो plant species discover किया गया था उसमें से कुछ species का नाम धृति बैनर्जी के after रखा गया है, because धृति बैनर्जी was the first women director general of Geological Survey of India. So this is again important point. ठीक है, so जो species है उनका नाम क्या क्या रखा गया है, फॉर इंस्टेंस Dolophyllodules धृति है। ठीक है, Philatela, Fintela धृति है, तिलानेमा धृति एक्सेट्रा। सो दीज आर द नेम्स ऑफ द प्लांट्स विच आर हैव बीन नेम्ड आफ्टर द धृति बैनर्जी। ठीक है, सो कैलकटा हाई कोर्ट हैज़ ऑर्डर्ड द बंगाल गवर्नमेंट टू इम्प्लीमेंट द 1% रिजर्वेशन फॉर द ट्रांसजेंडर इंडिविजुअल्स। ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। ठीक है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको कि विच ऑफ द फॉलोइंग हाई कोर्ट्स हैज़ रिसेंटली ऑर्डर्ड इट्स गवर्नमेंट टू इम्प्लीमेंट द 1% रिजर्वेशन फॉर द ट्रांसजेंडर पीपल। ठीक है, सो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड Ministry of Housing and Urban Affairs has allocated 860.35 crore for Bengal under the Swachh Bharat Urban Mission to establish the waste processing plants in all cities by 2026. ठीक है,
सो अलोकेशन कितना है वो याद रखना पड़ेगा, किसने अलोकेट किया है, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स, कितना अलोकेट किया है 860.35, एंड फॉर व्हाट पर्पज, द पर्पज इज दी टू एस्टैब्लिश दी वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट्स, ठीक है, टू एस्टैब्लिश दी वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट्स, सो दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट, एंड वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट इज कंसिडरिंग एस्टैब्लिशिंग द गारमेंट पार्क्स, सो गारमेंट पार्क्स विल बी एस्टैब्लिश्ड इन वेस्ट बंगाल, ठीक है, सो कहाँ पर इस्टैब्लिश किया जा रहा है, वेस्ट बंगाल में, सो विच स्टेट हैज़ रिसेंटली डिसाइडेड टू एस्टैब्लिश द गारमेंट पार्क्स, वेस्ट बंगाल, ठीक है, सो दिस इज एन इंपॉर्टेंट पॉइंट, एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है विच इज फॉर इंपॉर्टेंट फॉर WBCS इज द बर्ड फ्लू, सो बर्ड फ्लू इज अ डिजीज विच इज कॉज्ड बाई द इन्फ्लुएंजा वायरस, ठीक है, मोस्टली इन्फ्लुएंजा ए. WHO reported the case of human infection with the avian influenza, which is the H9N2. So H9N2 ka jo second case hai, which has been found in West Bengal. So second, this is only the second case in India, which is found in West Bengal. Theek hai. So this bird flu is caused by influenza A, which is H9N2. Theek hai. So case marks second human case of avian influenza H9N2 reported by WHO. फर्स्ट अकॉर्ड इन 2019, ठीक है, सो फर्स्ट जो बर्ड फ्लू का केस है बाई दिस वायरस वॉज फाउंड इन 2019 एंड सेकेंड इन 2024, ठीक है. एवियन इन्फ्लुएंजा ऑल्सो नोन एज बर्ड फ्लू इज कॉज बाई इन्फ्लुएंजा ए वायरस, ठीक है, एंड H5N1 इज द स्वाइन फ्लू, ठीक है, दे आर ट्रांसमिटेड बाई द पिग्स, ठीक है, H1N1 इज बाई ब्लड, सो H1N1 इज अनादर वेराइटी ऑफ बर्ड फ्लू, ठीक है, सो H9N2 एंड H1N1 इज अ वायरस विच स्प्रेड्स द बर्ड फ्लू, ठीक है, सो डिफेंस रिलेटेड न्यूज़ भी देख लेते हैं, दे आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, एंड हाई स्पीड एक्सपेंडेबल एरियल टारगेट HEAT, ठीक है, अभ्यास वॉज रिसेंटली यू नो गॉन थ्रू द ट्रायल्स, सो रिसेंटली ट्रायल्स वॉज कंडक्टेड फॉर द अभ्यास, ठीक है, वॉट इज अभ्यास, अभ्यास इज बेसिकली अ ड्रोन, ठीक है, इट इज अ ड्रोन डिजाइंड फॉर द autonomous flying, so they can fly autonomous in autonomous mode in the autopilot system, theek hai, so high speed expendable aerial target, theek hai, so it is a high speed expendable aerial target and it has been developed by DRDO, theek hai, DRDO iska headquarter kahan pe comment kar do, and who is the current chairperson of DRDO, which is also important, comment in the comment section. Avyas was designed by DRDO and developed by Hindustan Aeronautics Limited and Larsen and Toro, ठीक है, so DRDO and the HAL, which is the Hindustan Aeronautics Limited and Larsen and Toro, which is L&T, is developing this, ठीक है, so कौन कौन ऑर्गेनाइजेशन मिलकर ये बना रहा है, which is भी important, which is also important, and DRDO founded in 1958, ठीक है, and they have successfully designed various important drones, Nissan, Lakshya, Avatar, etc. And present chairman of DRDO is Samir V. Kamat. ठीक है, Samir V. Kamat. So the next important exercise is the exercise Freedom Is. So Freedom Is a military exercise between the South Korea, United States and Japan. So these three countries are the countries which are participating in this exercise, which is the exercise Freedom Is. So this is a first trilateral exercise between these countries. ठीक है, so exam mein this question will be directly asked that which of the following countries are participants of the exercise Freedom Is, then you should answer that the South Korea, United States and Japan are the participants of this Freedom Is exercise, theek hai, and exercise JIMEX is a exercise between India and Japan, theek hai, JIMEX is a maritime exercise between India and Japan, theek hai, and it was held in Yokosuka in Japan, theek hai, so this was the 8th edition, so kaun si edition hai, which has to be also remembered, theek hai, other bilateral exercise between India and Japan are the Malabar exercise, ठीक है, Malabar is a multilateral exercise, ठीक है, many countries navies participates here, for instance navies of US, Canada, etc. also participates in this exercise, there is Veer Guardian, ठीक है, Sinyu Maitri, this is a air force exercise between India and Japan, and Dharma Guardian is also exercise between India and Japan, ठीक है, and there is Nagastra 1, ठीक है, Nagastra 1 was in news because Nagastra 1 is India's first indigenous suicide drone, ठीक है, suicide drone means drones which goes there, ठीक है, goes into another territory and attacks another territory and they die there, ठीक है, so it is a first indigenous drone, suicide drone, ठीक है, Nagastra 1
You have to remember this point. And it is also known as loitering munition, developed by Solar Industries. ठीक है, so आपको exam में confusion कराने के लिए DRDO रह सकता है वहाँ पे option. So it is not launched by DRDO or HAL etc. but it is launched by Solar Industries. ठीक है, and it has been inducted into Indian Army. The drone weighing 9 kg offers GPS enabled precision. ठीक है, so GPS enabled है ये. ठीक है, so this is the Nagastra one. साइंस एंड टेक्नोलॉजी, दिस इज एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक. ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज इज GOES-U. ठीक है, GOES-U इज अ वेदर सैटेलाइट. इट इज लॉन्च्ड बाय द नासा एंड स्पेस एक्स. ठीक है, सो स्पेस एक्स का फाउंडर कौन है? द फाउंडर ऑफ स्पेस एक्स इज द इलॉन मस्क. ठीक है, सो इलॉन मस्क इज ऑल्सो फाउंडर ऑफ पेपैल एंड ही हैज ऑल्सो बॉट द ट्विटर. ट्विटर इज नेम्ड एक्स नाउ. ठीक है, सो स्पेस एक्स इज अगेन द लॉन्चर ऑफ द GOES-U वेदर सैटेलाइट. ठीक है, GOES-U इज अ वेदर सैटेलाइट. ठीक है, इट इज लॉन्च बाय नासा एंड स्पेस एक्स. ठीक है, एंड विच विल ग्रेटली एनहांस द कॉन्टिन्यूस वेदर मॉनिटरिंग अक्रॉस द वेस्टर्न हेमिस्फीयर. ठीक है, सो यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट. एंड GOES-U सैटेलाइट वॉज लॉन्च फ्रॉम नासाज कैनेडी स्पेस सेंटर इन फ्लोरिडा. ठीक है, कैनेडी स्पेस सेंटर कहाँ पर है? फ्लोरिडा में है. एंड स्पेस एक्स का जो एक हेवी रॉकेट है विच इज कॉल्ड फाल्कन हेवी इज अ रॉकेट ऑफ द स्पेस एक्स. सो दिस फाल्कन हेवी रॉकेट इज लॉन्चिंग दिस GOES-U सैटेलाइट. ठीक है, एंड मेथुलसा स्टार. ठीक है, मेथुलसा स्टार इज वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर द जनरल नॉलेज एज वेल. मेथुलसा स्टार विच इज ऑल्सो नॉन एज SD-140283 इज द ओल्डेस्ट सैटेलाइट इन द यूनिवर्स. ठीक है, सो ये ओल्डेस्ट सैटेलाइट है यूनिवर्स में. ठीक है, इट इज लोकेटेड 190 लाइट ईयर्स अवे फ्रॉम द अर्थ. ठीक है, इट इज आइडेंटिफाइड यूजिंग द जेम्स वेब टेलीस्कोप. सो जेम्स वेब टेलीस्कोप इज ऑल्सो अ टेलीस्कोप ऑफ US. ठीक है, सो मेथुलसा स्टार इज प्राइमरली कंपोज ऑफ हाइड्रोजन एंड हीलियम. ठीक है, सो सन का जो कंपोजिशन है, सन इज ऑल्सो मेड ऑफ हाइड्रोजन एंड हीलियम. एंड मेथुलसा स्टार इज ऑल्सो कंपोज ऑफ द हाइड्रोजन एंड हीलियम. Next mission is Trishna mission. So Trishna mission is again a mission which is being launched by India and France. So this is a joint mission of ISRO and France. ठीक है, and it is a satellite project aimed at monitoring surface temperature and weather management around the world. Trishna mission is a mission of ISRO and France. ठीक है, you have to remember this point. The next important topic is sports. ठीक है, sports में जितने भी important current affairs था जून महीने में वो कवर करेंगे. T20 World Cup, as everyone knows, was recently held and India won this World Cup. And India won the T20 World Cup 2024 under the leadership of Rohit Sharma. Captain was Rohit Sharma here and defeated South Africa. So South Africa is now a defending champion by 7 runs in the final. Okay. So in this win ended the India's 11-year trophy drought. Okay. So India is winning this trophy after 11 years. Okay. And last time India won the T20 World Cup in 2007, and this was the 2007's World Cup win by India was the first win by India under the leadership of MS Dhoni. Okay, so this is important. This is very very important feat or the achievement for India because India is winning the World Cup after a decade. Okay, Virat Kohli was awarded the player of the match. Okay, and Jasprit Bumrah was named the player of the tournament. Okay, and Arshdeep Singh, ठीक है, and Fazlak Farooqi from Afghanistan has emerged as the top wicket taker. ठीक है, top wicket taker कौन कौन है? Arshdeep Singh India से है and Farooqi from Afghanistan. ठीक है, Afghanistan is coming out of the very good cricket team. ठीक है, Afghanistan team is a very good nowadays and for this season a good number of players are coming from there. Farooqi and Singh have both taken the impressive 17 wickets in the tournament. Okay, so they both together equal number of wickets. Afghanistan, Ramanullah Gurbaz finished the tournament with the most number of runs. So highest run taker was also from the Afghanistan. Okay, so these are all important facts about the T20 World Cup that you need to know. And India's men's national cricket team has won 6 major ICC tournaments. Okay, so ICC ka bahut sara tournament hota hai. You should not get confused. ICC Cricket World Cup, India has won twice only, which is 1983. Okay, if you haven't watched the movie 1983, okay,
यू कैन वॉच द मूवी, इट इज़ इन द नेटफ्लिक्स. ठीक है, सो 1983 मूवी इज अबाउट द 1983 वर्ल्ड कप, विच इज़ द इंडियाज़ फर्स्ट वर्ल्ड कप विन, ICC क्रिकेट वर्ल्ड कप विन, एंड द कैप्टन वॉज कपिल देव. ठीक है, एंड 2011 क्रिकेट वर्ल्ड कप was the second ICC cricket world cup win for India, and ICC T20 world cup 2007 and 2024. So this is the recent T20 world cup, and ICC champions trophy is 2002 and 2013. So all the world cups which are conducted by the ICC have been won by India twice. Theek hai, so you have to remember this point. And Shefali Verma was recently news because the Indian opener Shefali Verma made history with the record breaking double century against Africa in one off test match at Chennai's Chipauk Stadium. ठीक है, सो Chipauk Stadium कहाँ पर है ये भी पूछा जा सकता है, आपको एग्जाम है, ये तमिलनाडु में है. एंड Shefali Verma इज इंडियन क्रिकेट ओपनर. ठीक है, ही सी इज अ बॉलर एंड सी बेसिकली सी इज अ बैटर. ठीक है, सी बेसिकली मेड अ रिकॉर्ड ब्रेकिंग डबल सेंचुरी इन द सिंगल मैच. ठीक है, एंड सी स्कोर 205 रन. ठीक है, इन 194 बॉल्स. ठीक है, सो यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट. एंड स्मृति मंदाना इज अगेन इंपॉर्टेंट पर्सन. ठीक है, स्मृति मंदाना ऑल्सो क्रिएटेड हिस्ट्री इन वुमेन्स क्रिकेट बाई बिकमिंग द फर्स्ट इंडियन वुमेन क्रिकेटर टू स्कोर द कॉन्जिकटिव सेंचुरीज इन वन डे इंटरनेशनल. ठीक है, सो कॉन्जिकटिवली सी वॉन दी सी मेड द सेंचुरीज. ठीक है, सो दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट. सो दो ही मैच में उन्होंने दो बार सेंचुरीज मारा है. सो फॉर दिस रीजन सी इज इन न्यूज. सो सी अचीव द फीट ड्यूरिंग द सेकेंड ODI अगेंस्ट द साउथ अफ्रीका. ठीक है, कहाँ पे? एम चिन्नास्वामी स्टेडियम, विच इज लोकेटेड इन बेंगलुरु. एंड ऑस्ट्रेलियाज पैट कमिंस क्रिएटेड हिस्ट्री. ठीक है, इन सेंट विंसेंट ऑन सैटरडे वन ही बिकेम द फर्स्ट प्लेयर टू रजिस्टर हैट्रिक इन कंसेक्यूटिव ICC मेंस T20 वर्ल्ड कप. ठीक है, सो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का जो कैप प्लेयर है विच इज द पैट कमिंस, ही ऑल्सो मेड हिस्ट्री बिकॉज ही बिकेम द फर्स्ट प्लेयर टू रजिस्टर द हैट्रिक इन द कॉन्जिक्यूटिव ICC मेन्स T20. सो दो विकेट लिया है इन्होंने कॉन्जिक्यूटिवली दो मैच में. ठीक है, दो विकेट. सो पैट कमिंस रजिस्टर्ड हैट्रिक ओवर टू ओवर्स अगेंस्ट बांग्लादेश. ठीक है, एंड इन 2007 इनॉग्रल T20 वर्ल्ड कप इन साउथ अफ्रीका ब्रेडली मेड हिस्ट्री बाई क्लेमिंग द फर्स्ट एवर हैट्रिक. ठीक है, सो जो T20 वर्ल्ड कप में ब्रेटली वॉज द फर्स्ट पर्सन टू हिट द हैट्रिक. एंड इन 2024 द पैट कमिंस फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया वॉज द पर्सन टू मेक द हैट्रिक इन वर्ल्ड कप. ठीक है, एंड नेशनल न्यूज़ कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो वन लाइनर है. ठीक है, यहाँ पर मैं दिया हूँ. सो नेशनल न्यूज़ वी हैव ऑलरेडी कवर्ड, बट दीज आर मिसलेनियस टॉपिक्स दैट यू नीड टू कवर. द फर्स्ट EV index, which is electric vehicle index, has been launched by National Stock Exchange. ठीक है, ये वन लाइनर है. बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया अग्रीज टू बिकम द मेंबर ऑफ वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंप. ठीक है, सो इंडिया वी का जो BFI है, कमेंट करो हु इज द करंट डायरेक्टर और द चेयरपर्सन ऑफ द बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया अग्रीज टू बिकेम द मेंबर ऑफ वर्ल्ड बॉक्सिंग. ठीक है, एंड अदानी पोर्ट्स साइंस 30-year कंसेशन पैक्ट टू ऑपरेट द तांजानिया पोर्ट टर्मिनल. ठीक है, तांजानिया पोर्ट टर्मिनल इज विल ऑल्सो बी ऑपरेटेड बाई अदानी पोर्ट्स. कृष्णा कन्हाई अनवेल्स द गोल्डन कृष्णा एक्सीबिशन इन दुबई. ठीक है, केरला इंट्रोड्यूसेस द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लर्निंग इन टेक्स्ट बुक्स. सो केरला विल बी टीचिंग इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. ठीक है, सो दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट. SC reconstitutes a committee on gender sensitization. Center launches the new mobile number series for service transaction calls. Nokia Gati Shakti Vishwavidyalaya signs MOU to research on the 5G and 6G communication. So ये important term है. ठीक है, important news है. यहाँ पर question पूछा जा सकता है कि which of the following organization recently signed the MOU, ठीक है, which is the memorandum of understanding to research in 5G and 6G. ठीक है, your answer should be Nokia and Gati Shakti Vishwavidyalaya. ठीक है, गति शक्ति विश्वविद्यालय इज लोकेटेड इन गुजरात. ठीक है, यूपी कोलैबोरेट्स विद गुरुग्राम साइबर पुलिस फॉर साइबर सिक्योरिटी अवेयरनेस. ठीक है, सो दीज आर ऑल इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स फॉर द नेशनल न्यूज. देर आर अदर वन लाइनर्स एज वेल. ठीक है, दिस इज रिगार्डिंग द अपॉइंटमेंट्स एंड रेजिग्नेशन. हेलन मैरी बिकम्स द फर्स्ट वुमेन ब्रिगेडियर ऑफ पाकिस्तान आर्मी.
ठीक है. सो फर्स्ट वुमेन ब्रिगेडियर ऑफ पाकिस्तान आर्मी इज दी हेलन मैरी. ठीक है, यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट स्ट्रेट अवे. सुशील कुमार सिंह नेम्ड चेयरपर्सन ऑफ दीनदयाल पोर्ट अथॉरिटी. ठीक है, दीनदयाल पोर्ट अथॉरिटी विच इज द नेम ऑफ द कोलकाता पोर्ट. कोलकाता पोर्ट इज नाउ कॉल्ड दीनदयाल पोर्ट. ठीक है, इट इज हेडेड नाउ बाय द सुशील कुमार सिंह. क्लॉडिया सेनबॉम बिकम्स द फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ मेक्सिको. ठीक है, क्लॉडिया सेनबॉम. बिजनेस वुमेन हला टोमासा डोटिर इलेक्टेड एज आइसलैंड प्रेसिडेंट. ठीक है, हला, जस्ट रिमेंबर दिस, हला बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ आइसलैंड. कैश फायर पेमेंट्स अपॉइंट्स द अभय होता एज इंडिपेंडेंट डायरेक्टर. दिस इज नॉट क्वाइट इंपॉर्टेंट. एंड द राकेश मोहन जोशी. ठीक है, राकेश मोहन जोशी हैज़ बीन अपॉइंटेड एज द वाइस चांसलर ऑफ इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ फॉरन ट्रेड. ठीक है, वी सी ऑफ IFT. सो दिस इज इंपॉर्टेंट. सो दिस इज कैश फ्री. आई प्रोनाउंस इट रॉन्ग. ठीक है, कैश फ्री पेमेंट्स. एंड राकेश मोहन जोशी हैज़ बीन अपॉइंटेड एज वी सी ऑफ IFT. IFT इज लोकेटेड इन दिल्ली. ठीक है, देर आर अदर इंस्टीट्यूट्स ऑफ IFT एज वेल. सो यू हैव टू नो दिस. आशीर्वाद माइक्रो फाइनेंस अपॉइंट्स सतीश नायर एज प्रेसिडेंट एंड CEO. ठीक है, समीर बंसल अपॉइंटेड एज CEO ऑफ PNB MetLife. PV सिंधु बिकम्स ब्रांड एम्बेसडर ऑफ द ग्रीन डेज बेटर न्यूट्रिशन. ठीक है, PV सिंधु बैडमिंटन प्लेयर. एंड स्पोर्ट्स का जो वन लाइनर्स है यहाँ पे दिया गया है विच आर द जापान इंडिया मैरिटाइम एक्सरसाइज हेल्ड इन योकोसुका. सो वी डिस्कस अबाउट इट. जिमेक्स. ठीक है, सो जिमेक्स वॉज हेल्ड इन योकोसुका. आर्मी लॉन्चेस इंटीग्रेटेड जनरेटर मॉनिटरिंग कंट्रोल सिस्टम विद्युत रक्षक. स्विफ्ट कॉर्स समरा बैग्स ब्रॉन्ज मेडल एट वीमेन्स 50-meter राइफल. ठीक है, सो दिस इज अ ब्रॉन्ज मेडल. दिस इज नॉट क्वाइट इंपॉर्टेंट. एंड देर इज कुमुद सैनी वन द गोल्ड मेडल एट 2024 आर्चरी एशिया चैम्पियनशिप. ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट. कुमुद सैनी. सो कुमुद सैनी इज रिलेटेड टू आर्चरी. फ्रेंच ओपन इज वन बाई ईगा स्वैतेक. ठीक है, ईगा स्वैतेक वन द फ्रेंच वुमेन्स सिंगल. ठीक है, फ्रेंच ओपन. यूपी टू ऑर्गेनाइज द 2024-5 एडिशन ऑफ द मोटो जीपी भारत इन नोएडा. ठीक है, सो मोटो जीपी भारत विल बी लॉन्च और ऑर्गेनाइज इन यूपी विच इज इन नोएडा. ठीक है, एंड सुमित नागपाल विंस द 6th ATP चैलेंजर टेनिस टेबल. ठीक है, सुमित नागपाल. सो ATP जो चैलेंजर टेनिस टाइटल का खिताब किन्होंने जीता है? सुमित नागपाल. ठीक है, सौरभ शर्मा स्ट्राइक्स ट्विन गोल्ड इन द वर्ल्ड पैरा एथलीट ग्रैंड प्रिक्स. ठीक है, सो ट्विन गोल्ड वॉज वॉन बाई दी सौरभ शर्मा. ठीक है, सौरभ शर्मा इज रिलेटेड टू विच स्पोर्ट? पैरा एथलीट. ठीक है, सी इज अ पैरा एथलीट. एंड पूजा तोमर बिकम्स दी फर्स्ट इंडियन टू विन दी UFC. सो दिस इज इंपॉर्टेंट न्यूज. ठीक है, सो पूजा तोमर बिकेम दी फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन द UFC. सो UFC इज अ MMA फाइट विच इज हेल्ड इन US. ठीक है, मिक्स मार्शल आर्ट फाइट विच इज हेल्ड इन US. ठीक है, सो दिस इज MMA. सो पूजा तोमर, यू हैव टू रिमेंबर दिस नेम. सो दीज वर ऑल इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स विच वर देयर इन न्यूज. सो आई होप यू लाइक द सेशन. इफ यू लाइक द सेशन, लाइक दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो एज मच एज यू कैन. इफ देर वर एनी डिस्क्रिपेंसीज इन द वीडियो, इफ आई हैव सेड समथिंग रॉन्ग इन द वीडियो, पार्डन मी. ठीक है, एंड इफ आई हैव सेड आर प्रोनाउंस्ड एनीथिंग रॉन्ग, पार्डन मी फॉर दैट. एंड हैविंग सेड दैट, आई विल बी कमिंग अप विद द पास्ट 6 month करंट अफेयर्स फॉर ऑल द गवर्नमेंट एग्जाम्स इन फ्यू डेज. सो बियर विद मी टिल देन. ठीक है, सो हैविंग सेड दैट, आई एम कंक्लूडिंग टुडे सेशन. वी मीट अगेन इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन, टेक केयर.